स्पेन में दो हाई स्पीड ट्रेनों की भिड़ंत, 21 लोगों की मौत और 73 घायल। रविवार को दक्षिणी स्पेन में एक तेज रफ्तार ट्रेन की पटरी से उतर जाने से कम 21 लोग मारे गए और 73 लोग घायल हो गए। अधिकारियों ने बताया कि ट्रेन उल्टी दिशा में ट्रैक पर चली गई और सामने से आ रही दूसरी ट्रेन से टकरा गई। स्पेन की रेल संस्था एडीआईएफ ने अपने एक्स हैंडल पर पोस्ट करके बताया कि मलागा और मैड्रिड के बीच शाम की ट्रेन पटरी से उतर गई और मैड्रिड से हुए एल्बा, जो स्पेन का एक और दक्षिणी शहर है, जा रही दूसरी ट्रेन से टकरा गई। ये घटना स्पेन के कॉर्डोबा में एडम्यूज स्टेशन के पास शाम 5:40 GMT रात 11:10 IST पर हुई।